सिलेबस के अकॉर्डिंग 40 MCQ, जीके जीएस का 40 MCQ। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और इस वीडियो में लास्ट में जो आपसे 5 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं क्यूज़ के तौर पे, उसका राइट आंसर नीचे कमेंट्स करके बताइएगा। अगर आप बाकी के पार्ट्स को देखना चाहते हैं तो नीचे लिंक दिया गया, डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं या फिर आप प्लेलिस्ट को जाकर के चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि मगध पर शासन करने वाले राजवंशों का सही क्रम क्या है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? राइट आंसर विल बी ऑप्शन सी, यानी हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश, मौर्य वंश, उसके बाद शुंग वंश और उसके बाद कह सकते हैं कर्ण वंश। राइट आंसर विल बी ऑप्शन सी। इस पॉइंट्स को याद रखेंगे, कई सारे क्वेश्चन इस तरह से घुमा के पूछे जाते हैं। सबसे पहला जो था मगध पे हर्यक वंश था, इस तरह से आगे की तरफ क्रम बढ़ता हुआ गया था। ठीक है, नेक्स्ट वन, अंग्रेजी शासन के दौरान कौन से गवर्नर जनरल ने विलय नीति प्रस्तुत की थी? विलय नीति कहीं कहीं आपको इसको राज्य हड़प नीति के तौर पर भी देखने को मिलता है, जिसको इंग्लिश में डॉक्ट्रिन्स ऑफ लैप्स दिखा जाता है। और ये जो चलाया गया था किसके द्वारा? तो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। ऑप्शन सी विल बी करेक्ट आंसर। ठीक है, और सबसे पहला क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि लॉर्ड डलहौजी के द्वारा विलय नीति के अंतर्गत सबसे पहला शिकार कौन सा राज्य हुआ था? ठीक है, तो वो था सत्तारा। महाराष्ट्र का सत्तारा कह सकते हैं 1848 में सबसे पहला शिकार हुआ था राज्य हड़प नीति का या फिर विलय नीति का। ठीक है, नेक्स्ट वन, अगला प्रश्न है कि संसद की किस अस्थायी समिति में राज्यसभा का कोई भी सदस्य नहीं होता है? ध्यान से देखिएगा कि स्थायी समिति के में राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता है, और वो जो समिति है वो प्राक्कलन समिति। प्राक्कलन समिति में कुल 30 सदस्य होते हैं और ये 30 सदस्य जो होते हैं वो लोकसभा से होते हैं, इसलिए कहा जाता है कि इसमें कोई भी राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। क्लियर? चलिए, राष्ट्रपति ने आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर संकट की घोषणा सर्वप्रथम कब की थी? देखिए, इस क्वेश्चन को समझने से पहले हम लोग थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं कि हमारे संविधान में आपात उपबंध जो दिया गया वो कितने प्रकार के आपात उपबंध की घोषणा की गई है। तो कुल 3 प्रकार के आपात उपबंध हमारे संविधान में उल्लेखित किया गया, और जिसमें से सबसे पहले बात करें तो 352 जो आता है वो राष्ट्रीय आपात से संबंधित है, 356 राष्ट्रपति शासन से, और उसी तरह से 360 की बात करें तो ये हमारा होता है वित्तीय आपात से। ठीक है, तो यहाँ पे जो क्वेश्चंस पूछा जा रहा है कि आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर संकट की घोषणा सर्वप्रथम कब की गई थी, तो वो 352 अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपात जो लगा था 352 अनुच्छेद के तहत, वो हमारा था 1975 में। ठीक है, और एक ही बार ऐसा हुआ आंतरिक गड़बड़ी के कारण 1975 में लगा था। लेकिन क्वेश्चंस अगर ये पूछ ले कि अब तक भारत में अब तक 352 अनुच्छेद का प्रयोग यानी कि जो राष्ट्रीय आपात है वो कब कितनी बार लगाया गया, तो वो भी आप याद रखेंगे 3 बार लगाया गया। कब कब, तो वो आपको याद रखना है। पहला 1962 था, ठीक है, 1962, दूसरा जो था 1971 और तीसरा 1975। तो ये 3 पॉइंट्स जो कि आपको याद रखने। और सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि वित्तीय आपात का घोषणा किस अनुच्छेद के तहत की जाती है, तो 360 में इसका उल्लेख किया गया। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। क्लियर? चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर 5 ये कह रहा है कि सिम्बियोटिक कीटाणु जो वातावरणीय नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के लिए उत्तरदायी है, किस में पाया जाता है? काफ़ी अच्छा प्रश्न है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिए अपने ग्रुप्स में। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप लोग को यहाँ पे जो क्वेश्चंस कराया जा रहा है वो एग्जाम्स के पैटर्न को फॉलो करते हुए कराया जा रहा है, तो आप लोग रेगुलर प्रैक्टिस करते रहिए। सही आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि मटर। ठीक है, मटर के कह सकते हैं, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 6 में कह रहा है कि निम्न में से किस आंदोलन में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई थी, बहुत इजी क्वेश्चन है, सभी लोगों को पता हुआ। राइट आंसर विल बी ऑप्शन बी, बारडोली सत्याग्रह। बारडोली सत्याग्रह हुआ कब था? 1928 में। अब इससे जुड़ी कुछ पॉइंट्स है जो कि आपको याद रखने। देखिए ध्यान दीजिएगा, ये कब हुआ था? जून 1928 में। कहाँ पे? अगर हम बात करें किस राज्य से संबंधित है बारडोली सत्याग्रह? गुजरात से। इसमें एक्चुअली हुआ क्या था, तो किसानों के लगान में 22% तक की वृद्धि कर दी गई थी, और इसी के विरोध में ये बारडोली सत्याग्रह चलाया गया था। ठीक है, जिसमें मुख्य भूमिका सरदार वल्लभ भाई पटेल ने निभाया था। और इसी में यानी कि हम कह सकते हैं बारडोली सत्याग्रह में ही इनकी महत्वपूर्ण भूमिका के योगदान के लिए बारडोली की महिलाओं के तरफ से इनको महात्मा गांधी ने सरदार की उपाधि भी दी थी। ठीक है, ये जो आप इनके नाम के आगे सरदार देखते हैं, इसी सत्याग्रह में इनको उपाधि दी गई थी। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जबकि आपको याद रखने हैं। और सबसे अच्छी बात यहाँ पे याद रखिएगा कि किसानों के लगान में 22% तक की वृद्धि की गई थी। क्लियर? चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखिए क्या। भारत के विभाजन के लिए 3 जून 1947 ईस्वी को बनाई गई योजना को कहते हैं। योजना को क्या कहते हैं?
3 जून 1947 को जो योजना बनाई गई थी भारत विभाजन के लिए, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी कि माउंटबेटन योजना, ठीक है, जो कि भारत पाकिस्तान के विभाजन के लिए योजना बनाई गई थी, ध्यान रखेंगे। मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर कौन था? मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर कौन था? सही आंसर क्या होगा? मुर्शीद कुली खां, ठीक है, मुर्शीद कुली खां। और इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की गई थी? फर्रुखसियर के द्वारा की गई थी 1717 ईस्वी में, ये ध्यान रखेंगे, फर्रुखसियर के द्वारा। अगला प्रश्न, निम्न में से किसे स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा गया? स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक की उपाधि कह सकते हैं या फिर सम्मानित किया गया किसे? सही आंसर क्या होगा? राइट आंसर विल बी ऑप्शन बी, रॉबर्ट क्लाइव को। अब यहाँ पे क्वेश्चन और बन सकता है कि रॉबर्ट क्लाइव को स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक की उपाधि या फिर सम्मानित किसने किया था? विलियम पिट ने, ठीक है, विलियम पिट ने। चलिए अगला क्वेश्चन है कि किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी? ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी किस शासक ने, और वो कौन थे? और वो है शाह आलम द्वितीय, ठीक है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न इलाहाबाद संधि के तहत ये दिया गया था, ठीक है, इलाहाबाद संधि के तहत, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि महिलाओं के लिए कैब सेवा हाल ही में शुरू की गई है, कहाँ से शुरू की गई है ये आपको बताना है। महिलाओं के लिए हाल ही में कैब सेवा हाल ही में कहाँ से शुरू किया गया? सही आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर विल बी ऑप्शन बी, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दिल्ली से, ठीक है। और ये जो कदम उठाया गया है, ये जो स्टार्ट किया गया, कह सकते हैं कि राष्ट्रीय राजधानी में महिलाओं को सुरक्षित महसूस कराने के लिए ऐसा किया गया, ठीक है। और एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि जो महिलाओं के लिए कैब सेवा हाल ही में स्टार्ट किया गया, इसका शीर्षक क्या रखा गया? इसका शीर्षक रखा गया वुमेन विथ व्हील्स, ठीक है, वुमेन विथ व्हील्स के रूप में इसका शीर्षक दिया गया। क्लियर? चलिए अगला प्रश्न है कि भारत में पहला ई वेस्ट क्लिनिक किसने स्थापित किया? भारत में पहला ई वेस्ट क्लिनिक जो है वो किसने स्थापित किया? काफ़ी चर्चा में था, ये बताइए। सही आंसर क्या होगा? राइट आंसर विल बी ऑप्शन डी, ए और सी दोनों, यानी कि भोपाल नगर निगम के साथ साथ केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने, दोनों लोगों ने मिलकर के इसको, जो कि 3 महीने के ट्रायल बेस्ड पे स्टार्ट किया गया था, ये जो कि जनवरी में स्टार्ट हुआ था, करीब 3 महीने के ट्रायल बेस्ड पे स्टार्ट किया गया था। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन डी विल बी करेक्ट आंसर, ए और सी दोनों। अगर ऑप्शंस में सिर्फ और सिर्फ आपको शहर पूछा जाए तो वहाँ पर भोपाल को टिक कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन, निम्न में से किस स्थान पर अलकनंदा और भागीरथी का संगम होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ से 4 क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, चारों क्वेश्चन को अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि अक्सर पेपर में देखने को मिलता है, ठीक है। अलकनंदा और भागीरथी का संगम देखिए, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अलकनंदा और भागीरथी का संगम जो होता है वो देवप्रयाग में होता है। फिलहाल इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका डी हो जाता है। अब बात करते हैं कि विष्णुप्रयाग किनका संगम है, तो ध्यान रखिएगा विष्णुप्रयाग में एक चीज़ आपको याद रखना है कि अलकनंदा जो है वो चारों में कॉमन होता है, ठीक है, अलकनंदा चारों में कॉमन है। तो विष्णुप्रयाग में बात करें तो अलकनंदा के साथ अगर धौली गंगा मिल जाए तो वो विष्णुप्रयाग में मिलती है, ठीक है। अलकनंदा के साथ अगर मैं बात करूँ कि मंदाकिनी मिल जाए, अलकनंदा के साथ मंदाकिनी, तो वो रुद्रप्रयाग में मिलती है, ठीक है, रुद्रप्रयाग में। उसी तरह से अलकनंदा के साथ अगर पिंडार नदी मिल जाए तो वो कर्णप्रयाग में उनका संगम होता है। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो कि आपको याद रखनी है। क्लियर? चलिए, वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगला प्रश्न नेक्स्ट ये है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14 का विधि के समक्ष समानता का वाक्यांश लिया गया, कहाँ से लिया गया? विधि के समक्ष समानता। ध्यान रखिएगा एक क्वेश्चन तो डायरेक्ट यहाँ से पूछा जा सकता है कि विधि के समक्ष समानता किस अनुच्छेद में है? 14 में, और ये ब्रिटेन के संविधान से लिया गया, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारतीय संविधान के निर्माताओं ने स्व सरकार की संसदीय स्वरूप कहाँ से ग्रहण किया है? स्व सरकार का संसदीय स्वरूप कहाँ से ग्रहण किया? सही आंसर क्या है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, यूके, ठीक है, यूके कह सकते हैं, ब्रिटेन ही कह सकते हैं, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट वन है कि किस शहर में नोटर डैम का गिरजाघर अवस्थित है? और ये काफ़ी फेमस है, वर्ल्ड फेमस है, नोटर डैम का गिरजाघर। नोटर डैम का गिरजाघर कह सकते हैं कि फ्रांस की राजधानी पेरिस में स्थित है, ऑप्शन सी विल बी करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट वन, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री ने क्रिप्स मिशन भारत में भेजा था? क्रिप्स मिशन को भारत में जो भेजा गया था वो किस प्रधानमंत्री ने भेजा था? राइट आंसर विल बी ऑप्शन बी, विंस्टन चर्चिल, ठीक है, विंस्टन चर्चिल ने भेजा था। और विंस्टन चर्चिल ने ही एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? विंस्टन चर्चिल ने ही कहा था। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा भी गया, ध्यान रखेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से ये पूछा जा सकता है कि आज़ादी के समय यानी कि भारत के स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो क्लीमेंट इटली थे। ये क्वेश्चन भी याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वन, अगला प्रश्न है कि सरकार को
कहाँ पर सरकार को कहाँ पर जानवरों के लिए एक युद्ध स्मारक स्थापित करना है। ये हाल ही में घोषणा की गई है, सरकार ने घोषणा किया था कि मेरठ में, ठीक है, मेरठ में जानवरों के लिए एक युद्ध स्मारक की स्थापना करने की घोषणा की गई थी, इसलिए ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि रत्नावली प्रियदर्शिका संस्कृत रचना किस शासक द्वारा लिखी गई है। और वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना ही रखना है। रत्नावली, प्रियदर्शिका और एक और था नगानंद, ठीक है, नगानंद, ये तीनों के तीनों रचनाएं कह सकते हैं कि हर्षवर्धन ने लिखी थी, ठीक है। हर्षवर्धन के दरबार में रहते थे जो बाण भट्ट ने एक इनकी रचना से कह सकते हैं हर्ष चरित्र को लिखा था, ठीक है। ये दो क्वेश्चंस हमेशा एक दूसरे से जुड़े रहते हैं और क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि डायोड वह प्रयुक्ति है जो धारा को क्या करता है। डायोड वह प्रयुक्ति है जो धारा को एक ही दिशा में प्रवाहित होने देती है। क्लियर, ऑप्शंस बी विल बी करेक्ट आंसर। नेक्स्ट वन है कि निम्नलिखित बहुलकों में से किसका उपयोग न चिपकने वाले कढ़ाई के निर्माण में किया जाता है, या फिर हम यूँ कह सकते हैं न चिपकने वाले के जगह पे क्वेश्चंस में आपको दे देता है नॉन स्टिकी, ठीक है, नॉन स्टिकी कढ़ाई वाले निर्माण में किया जाता है, या फिर नॉन स्टिकी बर्तन बनाने में किया जाता है। उस बहुलक का नाम क्या है, पॉलीमर कह सकते हैं, तो बहुलक का नाम है टेफ्लॉन। ऑप्शंस बी विल बी करेक्ट आंसर। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखेंगे। क्लियर, नेक्स्ट वन, अगला प्रश्न है कि खाना बनाने व स्वाद हेतु प्रयुक्त अदरक एक राइजोम है जो क्या है। आपको ये बताना है कि जो अदरक है वो क्या होता है। अदरक जो होता है वो भूमिगत तना होता है, ध्यान रखिएगा, भूमि से ऊपर का तना नहीं होता है, भूमिगत तना होता है, ध्यान रखेंगे, तना होता है, भूमिगत तना होता है। अब एक क्वेश्चन मैं आपको और बताता हूँ, देखिए तना और भी कुछ कुछ होते हैं, जैसे पेपर में अक्सर देखने को मिलता है, जैसे कि आलू हो गया, अदरक हो गया, केसर, हल्दी, प्याज, ये सभी के सभी तनायुक्त पौधे, ठीक है, ये चीज़ें याद रखेंगे। अगला प्रश्न कह रहा है कि राष्ट्रीय पर्यावरणीय इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, जिसको शॉर्ट में नेरी कहा जाता है, NEERI, नेरी। तो बताइए कि नेरी कहाँ पे स्थित है। नेरी का फुल फॉर्म क्या होता है, नेशनल इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट, और ये जो पड़ता है नागपुर में। ऑप्शंस ए बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। अगला प्रश्न, नेक्स्ट वन ये है कि मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से हटाकर मुंगेर क्यों ले गया था। मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से हटाकर के मुंगेर क्यों ले गया था। तो इसको ले जाने का कारण ये था कि अंग्रेजों के हस्तक्षेप से मुक्त रहने के उद्देश्य से, ठीक है, ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न ये कह रहा है कि K4 परमाणु सक्षम जो कि पनडुब्बी लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल की रेंज क्या है, जिसे DRDO द्वारा परीक्षण किया गया। हाल ही में DRDO द्वारा ये परीक्षण किया गया था आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम तट से, और इसकी जो कह सकते हैं कि रेंज है, मारक क्षमता 35,000 किलोमीटर, ठीक है, ऑप्शंस डी विल बी करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा विद्युत का सुचालक नहीं है। तो ध्यान दीजिएगा, विद्युत का सुचालक नहीं है, क्या होगा सही आंसर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है कि चीनी मिट्टी के जो बर्तन होते हैं वो विद्युत के सुचालक नहीं होते, कह सकते हैं विद्युत के कुचालक होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, सर्किट में बिजली के प्रवाह का पता लगाने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। सर्किट में बिजली के प्रवाह का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है, और वो जो उपकरण है कह सकते हैं गैल्वेनोमीटर, ठीक है, गैल्वेनोमीटर। एक क्वेश्चन डायरेक्ट ये पूछा जाता है कि गैल्वेनोमीटर का प्रयोग किस लिए किया जाता है। तो ध्यान रखेंगे, ये धारा को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है गैल्वेनोमीटर, ठीक है, करंट को मापने के लिए। नेक्स्ट प्रश्न है कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का प्रयोग किया जाता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जिसको हम लोग कह सकते हैं, इसका जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, MgOH का होल ट्वाइस, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया इसी को कहते हैं, और इसका प्रयोग हम लोग कैसे एंटासिड के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल हम लोग कई तरीके से कर सकते हैं, जैसे कब्ज के रूप में, पेट की खराबी के रूप में भी किया जाता है, और खट्टी अगर डकार आ रही उस समय भी इसको कर सकते हैं। और एक यहाँ पे आप देख सकते हैं घुट्टी जिसको हम लैक्सेटिव कहते हैं, लैक्सेटिव, ठीक है, लैक्सेटिव कहा जाता है, इसके इस्तेमाल में, इसके रूप में भी हम लोग कर सकते हैं। क्लियर, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर होगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस में एथेनोइक एसिड होता है। निम्नलिखित में से किस में एथेनोइक एसिड होता है, आपको ये बताना है। तो बताइए कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। एथेनोइक एसिड किस में होता है, सही आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि सिरका, सफ़ेद सिरका कह सकते हैं, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर होता है। देखिए एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से ये बन सकता है कि सिरका जो होता है आमतौर पर एसिटिक अम्ल का 3 से 7% विलयन होता है, और एसिटिक अम्ल का हम बात करें कि इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो एसिटिक अम्ल हम कह सकते हैं CH3COOH, ठीक है, एसिटिक
अम्ल को ही एथेनोइक एसिड कहा जाता है। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न है कि चमगादड़ निम्नलिखित में से किस कारण से अंधेरे में उड़ सकते हैं। और ये क्वेश्चंस तो बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है यार, इसमें कुछ है नहीं लेकिन ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। इसमें होता है परासर्व तरंगे ध्वनि उत्पन्न करते हैं। चमगादड़ जो होते हैं, बैट्स जो होते हैं, वो परासर्व तरंगे ध्वनि जो है उत्पन्न करते हैं। ठीक है। अच्छा, परासर्व ध्वनि तरंगे की रेंज क्या होती है? यानी कि हम जो सुनते हैं वो ऑडिएबल सुन सकते हैं 20 हर्ज से लेकर के 20,000 हर्ज के बीच के, ठीक है, फ्रीक्वेंसी को। लेकिन जो चमगादड़ होते हैं ये परासर्व ध्वनि तरंगे सुनते हैं, यानी कि 20,000 हर्ज से ऊपर की जो फ्रीक्वेंसी है उनको ये सुनते हैं। ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु इटाई रोग पैदा करती है? बहुत अच्छा प्रश्न है। इटाई रोग पेपर में आपको कई बार देखने को मिलता रहता है। इटाई रोग कैडमियम के कारण होता है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है। नेक्स्ट वन, किस विधेयक पर राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेना आवश्यक है? किस विधेयक पर राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति लेना आवश्यक है? तो धन विधेयक के साथ साथ वित्त विधेयक दोनों में। ठीक है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर होगा, दोनों में अनुमति लेना आवश्यक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारतीय संविधान का ब्लूप्रिंट समझा जाता है। भारतीय संविधान का ब्लूप्रिंट समझा जाता है। आपको पता है कि भारतीय संविधान जो सर्वाधिक जो रेडी है इसी का है, भारत सरकार अधिनियम 1935 का। ठीक है। इसी को कहा जाता है भारतीय संविधान का ब्लूप्रिंट। नेक्स्ट वन, अगला प्रश्न है कि लोकसभा व राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? लोकसभा और राज्यसभा की जो संयुक्त बैठक होती है वो कब होती है? तो लोकसभा और राज्यसभा में कोई मतभेद हो जाता है तो राष्ट्रपति बुलाता है, जो कि कह सकते हैं ऑप्शन से यहाँ पे बी बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक तब होती है जब लोकसभा और राज्यसभा में कोई मतभेद हो जाती है तो राष्ट्रपति ही बुलाता है। और इसमें अध्यक्षता, संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा का अध्यक्ष करता है। ठीक है। नेक्स्ट वन, अगला प्रश्न है कि संविधान के भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के सदस्यों के मौलिक अधिकारों को विशेष रूप से प्रतिबंधित किया जा सकता है? किस आर्टिकल के तहत? राइट आंसर विल बी ऑप्शन ए, यानी कि अनुच्छेद 33 के तहत। ठीक है। विशेष रूप से प्रतिबंधित किया जा सकता है आर्टिकल 33 के तहत। नेक्स्ट प्रश्न है कि किसने देश का पहला फुटबॉल प्रशिक्षण ऐप इंजोगो लॉन्च किया? बताइए कि इंजोगो को किसने लॉन्च किया? तो कह सकते हैं कि केंद्रीय जो खेल मंत्री किरण रिजिजू ने लॉन्च किया है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। ठीक है। इंजोगो। नेक्स्ट वन है कि किसे वर्ष 2020 के वान कॉर्मन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? वान कॉर्मन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो सही आंसर क्या है? राइट आंसर विल बी ऑप्शन ए, यानी कि के सिवान। आपको पता है कि इसरो के चेयरमैन है के सिवान को, जो कि इनको सम्मानित किया जाएगा वान कॉर्मन पुरस्कार से। ये जो पुरस्कार है 2021 में, मार्च 2021 में फ्रांस में दिया जाएगा। फ्रांस की राजधानी पेरिस में इनको ये सम्मानित किया जाएगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि दमदमा झील निम्न में से किस राज्य में स्थित है? दमदमा झील जो किस राज्य में पड़ता है आपको ये बताना है। दमदमा झील किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर विल बी ऑप्शन सी, हरियाणा में। ठीक है। हरियाणा में पड़ता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पीला बुखार, जिसको पित्त ज्वर भी कहते हैं, मुख्य रूप से इंसानों के बीच किससे फैलता है? पित्त ज्वर जो कहते हैं, तो ये होता है इंसानों में मादा एनफिलीज मच्छर के काटने से, मादा मच्छर के काटने से। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, अगला प्रश्न है कि ओरल पोलियो वैक्सीन किसके द्वारा विकसित किया गया था? ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे बात की गई है ओरल पोलियो वैक्सीन की। कुछ लोग यहाँ पे पोलियो वैक्सीन समझ करके जो कि जोनास साल्क को टिक कर देंगे। देखिए, जोनास साल्क ने पोलियो वैक्सीन की खोज की थी 1952 में। ठीक है। 1952 में। लेकिन ओरल पोलियो वैक्सीन की जो खोज की गई थी, अल्बर्ट साबिन ने इनसे 10 वर्ष के पश्चात 1962 में इसकी खोज की थी। क्लियर। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन बी, ध्यान रखेंगे। और मुझे उम्मीद है कि आप लोग को आज की वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो, आप अगर नीचे कमेंट्स करके बताइए कि आप लोग को आउट ऑफ 40 से कितना स्कोरिंग किया आपने और वीडियो कैसी लगी। नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है। तो चलिए, आपके लिए क्यूज का क्वेश्चन ये है, नीचे कमेंट्स करके बताइए कि आपने कितना अच्छे से वीडियो को ध्यान से देखा है कि नहीं देखा। इलाहाबाद की संधि कब हुई थी? फर्स्ट क्वेश्चन ये आपके लिए। सेकंड क्वेश्चन ये कि भारतीय संविधान में आपात उपबंध का उल्लेख है। बताइए कि आपात उपबंध का उल्लेख जो है, मैंने आपको बताया था कितने उल्लेख हैं, कब से कहाँ अनुच्छेद है, ये सभी आपको बताना है। नोटर डैम का गिरजाघर अवस्थित है। नोटर डैम का गिरजाघर कहाँ अवस्थित है ये बताइएगा। फोर्थ क्वेश्चन ये कि रॉबर्ट क्लाइव को किसने स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा था? फोर्थ क्वेश्चन ये। और लास्ट क्वेश्चन ये कि कर्ण प्रयाग किसका संगम है? ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर नीचे कमेंट्स करके बताएंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और
इसी तरह की रोजाना न्यू अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रख सकते हैं। मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। कीप